Hello everyone, this is Dr. Pranamita and once again I welcome you all to Homeoved, जहां हम बात करते हैं about every aspect of diseases, its homeopathic treatment and lifestyle changes to combat those diseases. आज से मेरे चैनल में मैं एक नया सीरीज स्टार्ट करने वाली हूँ जिसमें मैं आपको डिफरेंट होम्योपैथिक मेडिसिन के बारे में जानकारी दूंगी। दोस्तों, मैं कोशिश करूंगी कि ये वीडियोस एवरी ट्यूसडे को रिलीज हो, तो प्लीज़ मेरे साथ बने रहिए क्योंकि बारिश का सीज़न आने वाला है और इंडिया में कई जगहों पर ऑलरेडी बारिश स्टार्ट हो गई है। बारिश के सीज़न में कोल्ड एंड कफ, सर्दी, खांसी, जुकाम, ये सारे चीज़ें बहुत ज़्यादा कॉमन प्रॉब्लम है। इस सीरीज़ के स्टार्टिंग में मैं सबसे पहले ऐसे कुछ मेडिसिन के बारे में आपके साथ डिस्कस करूँगी जिससे आपको पता चलेगा कि आपको कब कौन से कंडीशन में कौन सी होम्योपैथिक लेने की ज़रूरत है, जिससे आपकी सर्दी जुकाम की प्रॉब्लम बहुत अच्छे से ठीक हो जाएगी। तो आइए जानते हैं कि सेबाडिला में कौन से लक्षण देखने को मिलेंगे या कौन से लक्षण होने पर आप सेबाडिला मेडिसिन ले सकते हैं। दोस्तों, सर्दी लगने पर अगर आपके कंटिन्यूअस छींकें आती रहती हैं, कंटिन्यूअस छींकें बंद होने का नाम ही नहीं ले रहे हैं, आपके नाक से कंटिन्यूअस पानी बहता जा रहा है, आंखों से भी पानी बहता जा रहा है, इतना ज़्यादा प्रॉब्लम हो गया कि नाक से आंखों से कंटिन्यूअस पानी बह रहा है, छींकें आ रही हैं और आपके सर में इस फ्रंट एरिया में, हेड के फ्रंट एरिया में बहुत ज़्यादा पेन होता है, इन दैट केस आप सेबाडिला ले सकते हैं। दोस्तों, अगर आपके गले में ऐसा फीलिंग है कि कुछ यहाँ पर जाके अटक गया है और वो कंटिन्यूअस निगलने के बाद भी नहीं जा रहा है, आप शॉलो कर रहे हैं पर वो नहीं जा रहा है, पानी पी रहे हैं लेकिन वो नहीं जा रहा है, आपका गला एकदम हमेशा सूखा सूखा रहता है, इन दैट केस ऑल्सो आप सेबाडिला ले सकते हैं। अगर आपको सर्दी अचानक बारिश होने की वजह से, अचानक मौसम ठंडा होने की वजह से हुआ है और आपको थोड़ा गर्म कंडीशन में रहने पे, गर्म कपड़े पहनने पे, गर्म पानी पीने से, गर्म खाना खाने से अगर आपको ये प्रॉब्लम में थोड़ा सा आराम मिल रहा है तो आप सेबाडिला ले सकते हैं। अगर आपकी ये प्रॉब्लम कोल्ड ड्रिंक्स पीने की वजह से ज़्यादा हो रहा है, ठंडे मौसम में ठंडा हवा लगने के वजह से ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही है, तो आप सेबाडिला ले सकते हैं। दोस्तों, सेबाडिला को आपको 30 पोटेंसी में लेना है। दिन में 4-4 घंटे के अंतर आपको सेबाडिला 2 बूंद करके लेते रहना है। एक्यूट केसेस में ये डोजेस पे आप अगर मेडिसिन को लेंगे, आपको तुरंत ही बहुत अच्छा रिजल्ट देखने को मिलेगा। आपकी सर्दी जुकाम चली जाएगी, आपका गला भी ठीक हो जाएगा और आपको बहुत आराम मिलेगा। तो आज के लिए बस इतना ही। मैं नेक्स्ट ट्यूसडे फिर से आपके सामने हाजिर हो जाऊंगी ऐसे ही एक इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। दोस्तों, अगर आपको मेरे ये वीडियोस इन्फॉर्मेटिव लगते हैं तो प्लीज़ डू लाइक एंड शेयर माय वीडियोस, और अगर आप मुझे सपोर्ट करना चाहते हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और उस बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए। आज के लिए बस इतना ही। थैंक यू सो मच। हैव अ गुड डे, हैव अ गुड लाइफ।